ये सब आवाज़ें सुन के मैं भी शॉक हो गया था। चलो शुरुआत से देखते हैं हुआ क्या। सुबह सुबह अपनी स्कूटी लेके मैं चल पड़ता हूँ कॉलेज की साइड। कॉलेज की साइड जाते हुए मैंने रास्ते में अपनी स्कूटी का इंजन ऑयल चेक करा, जो बिल्कुल ठीक था। रास्ते में हमें कॉलेज के बच्चे दिख ही जाते हैं और ये सब देखते देखते हम फाइनली अपने कॉलेज में पहुँच जाते हैं। कॉलेज में जाके देखा तो क्लास में स्ट्रेंथ बहुत कम थी। उसके बाद चले जाते हैं ऑडिटोरियम। ऑडिटोरियम का सेशन जैसे ही खत्म हुआ, अनिकेत बोला चलो चाय पिलाता हूँ। आज अनिकेत ने चाय की ट्रीट दी। उसके बाद हम पहुंच जाते हैं स्पाइसेस में खाना खाने। इन दोनों को देखकर आपको हमारी भूख का अंदाजा हो ही गया होगा। खाना जल्दी जल्दी खत्म करके हम पहुंच जाते हैं अपनी क्लास में। तो क्लास में स्ट्रेंथ बहुत कम थी, तो हम थोड़ी देर गाने बजाते हैं। फिरे जावा देख रोड पे। उन सब अजीब आवाज़ों का रीज़न अब तो आपको पता लग गया होगा। अब हमें बताने की ज़रूरत है नहीं। और आज का व्लॉग हम इस कुत्ते के साथ यहीं ख़त्म करते हैं।